शिप दिख रही है, ये कोयले से भरी हुई है और ये शिप गाइस बहुत ही ज़बरदस्त है गाइस। मुंबई सिटी वो नज़र आ रहा है और वहाँ से हम लोग थोड़ा आगे आ चुके हैं। और तो गाइस हमारी टॉय ट्रेन चलनी स्टार्ट हो चुकी है और हम लोग चल रहे हैं एलिफेंटा केव की ओर। हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ रॉय एंड आई वेलकम यू ऑल इन माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस अभी मैं आ गया हूँ एक्सप्लोर करने के लिए मुंबई को, क्योंकि यार आज मेरा था बर्थडे। तो मैंने सोचा क्यों नहीं इस बर्थडे को, मेरे जन्मदिन को मैं अपने साथ मनाता हूँ और अपने आप को थोड़ा इन्जॉय देता हूँ, या थोड़ा फ्री टाइम देता हूँ अपने आप को भी। तो गाइस उसी को इन्जॉय करने के लिए, अपने फ्री टाइम को इन्जॉय करने के लिए मैंने ऑफिस से भी छुट्टी ले लिया और ये चला आया मैं मुंबई घूमने। चलो आज पूरे मुंबई को एक्सप्लोर करूंगा और कहाँ का भी एक्सप्लोर करने वाला हूँ, जहाँ जहाँ भी आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो में लास्ट तक बने रहना, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। मैं भी आज एंजॉय करने वाला हूँ और आपको भी एंजॉय कराने वाला हूँ। तो गाइस चलो वीडियो को शुरू करते हैं। इंडिया गेट और ताज होटल तो आपने बहुत सारे मेरे वीडियो में देखा ही होगा, लेकिन आज मैं यहाँ पे एक्सप्लोर नहीं करने वाला हूँ। मैं जाने वाला हूँ एक आइलैंड पे। तो चलो यार गाइस, आइलैंड पे जाने के लिए यहाँ पे आपको फेरी मिल जाएगी, जहाँ से आप टिकट कटा के वहाँ पे बैठ के आप जा सकते हैं। तो गाइस अभी मैं चलने वाला हूँ एलिफेंटा केव पे। तो यार उसके लिए ये गेटवे ऑफ इंडिया के जस्ट पास ही में है। यहाँ पे सी रूट है जहाँ पे फेरी चलती है, वो हर 10 मिनट 15 मिनट में फेरी जाती रहती है यहाँ पे, जो कि एक बोट है वो लेके जाएगी आपको उस आइलैंड पे जहाँ पे एलिफेंटा केव है। तो चलो गाइस उसकी टिकट लेते हैं। और टिकट का प्राइस अगर बताऊँ तो 260 रुपये इसका टिकट है, टिकट की प्राइस है, जिसमें मतलब रिटर्न इंक्लूडेड है। तो गाइस चलो टिकट लेते हैं और अपने सीट को कवर करते हैं और चलते हैं एलिफेंटा केव घूमने। चलो यार गाइस वीडियो को लास्ट तक बने रहना, और वीडियो अगर अच्छा है तो वीडियो को लाइक कर देना। तो फाइनली गाइस टिकट लेके मैं आ गया हूँ बोट के ऊपर। ये पूरा बोट है, यहाँ पीछे बैठे हुए लोग और यहाँ पे जस्ट मैं आगे बैठा हूँ एकदम फ्रंट में। और यहाँ से नज़ारे यार बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहे हैं। तो चलो यार ये पूरा जर्नी जो है 1 घंटे का होने वाला है। तो अभी हम एकदम फ्रंट में बैठे हुए हैं, देखते हैं पूरे नज़ारे और आपको भी दिखाता हूँ। तो यार ये है गेटवे ऑफ इंडिया, ये शिप, और ये पूरा अरेबियन सी। तो गाइस फाइनली बोट स्टार्ट हो चुकी है और हम लोग निकल लगे हैं एलिफेंटा केव की तरफ। और बहुत ही शानदार नज़ारे यहाँ से, नेवी का कोस्ट यार्ड। ये गाइस मुंबई सिटी वो नज़र आ रहा है और वहाँ से हम लोग थोड़ा आगे आ चुके हैं। और ये पूरा गाइस ये अरेबियन, और वो छोटे छोटे आइलैंड दिख रहे हैं आपको, ये वो काफ़ी बड़े हैं। तो हम लोग उधर ही जा रहे हैं। और यहाँ पे इतने बड़े बड़े शिप हैं, आपको कैमरे में छोटे दिख रहे होंगे, लेकिन गाइस ये बहुत ही बड़े बड़े शिप हैं ये यहाँ। तो गाइस फाइनली हम लोग अरेबियन सी में ट्रेवल कर रहे हैं और पहुँचने वाले हैं एलिफेंटा आइलैंड पे, जहाँ पे है एलिफेंटा केव। और फिलहाल हम लोग का मुंबई सिटी वहाँ पे रह गया, गेटवे ऑफ इंडिया, और पीछे दिख रहा है छोटा सा। और यार बोर्ड पे शिप पे तो बहुत सारे लोग हैं जा रहे हैं, तो काफ़ी मज़ा आने वाला है गाइस। अभी चल के देखते हैं एलिफेंटा केव में क्या क्या देखने को मिलता है। और हमारे जैसी एक शिप देखो वो रिटर्न आ रही है वहाँ पे, तो काफ़ी लोग जा रहे हैं एंजॉय करने के लिए। चलो यार, तो यार ये देखो कार्गो शिप कितनी सारी लगी हुई है, बहुत ही पास है और ये काफ़ी हैवी है यार। यहाँ पे जो शिप दिख रही है इसमें कोयला लगा हुआ है और यहाँ पे कोयला अनलोड किया जा रहा है। छोटे गाइस ये है कंटेनर्स पोर्ट, और यहाँ पे इस साइड में है पेट्रोलियम पोर्ट, यहाँ पे क्रूड ऑयल अनलोड किया जा रहा है, वहाँ पे कंटेनर्स को अनलोड किया जा रहा है। और ये बीच में हमारा जो आइलैंड है ये दिखने लगा है हमें इसी पे।
तो हम लोग जस्ट पहुंचने वाले हैं यहाँ पे। तो गाइस फाइनली एलिफेंटा केव जो है उसके आइलैंड पे हम लोग आ गए हैं। और ये यहाँ पे हम लोग का स्टेशन आ गया है, बोट स्टेशन। यहाँ पे हम लोग उतरने वाले हैं। तो वो वहाँ पे टॉय ट्रेन दिख रही है। यहाँ से इस ब्रिज से हमें चल के जाना पड़ेगा अंदर को। तो फाइनली यार बोट से बाहर आ चुके हैं। अभी हम लोग चल रहे हैं पैदल ही जब तक केव की हो, तो आपको दिखाता हूँ नज़ारे। और तो भाई ये चल मेरे पीछे जस्ट टॉय ट्रेन है, ये हमें लेके जाएगी एलिफेंटा केव के पास तक, थोड़ी दूर तक ही लेके जाएगी, ज़्यादा अंदर तक नहीं लेके जाएगी। तो मैंने टिकट ले लिया है, चलो यार बैठते हैं। और ये टिकट जो है मुझे 18 रुपये की पड़ी है, जो कि अप एंड डाउन दोनों का किराया है। चलो यार इसमें बैठते हैं और सीधे निकलते हैं यहाँ से। चलो दिखाता हूँ आपको टॉय ट्रेन। तो गाइस हमारी टॉय ट्रेन चलनी स्टार्ट हो चुकी है और हम लोग चल रहे हैं एलिफेंटा केव की ओर। बहुत ही ज़्यादा आवाज़ चल रहा है। तो यार ये टॉय ट्रेन थी, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही अच्छा लगा, मज़ा आ गया यार यहाँ से चल के। और यहाँ पे कुछ यार साइड में लोकल मार्केट भी है, यहाँ पे आप शॉपिंग खरीद सकते हैं, कुछ भी शॉपिंग कर सकते हैं। और यहाँ से फिलहाल हम लोग को पैदल ही जाना पड़ेगा। और यहाँ पे फॉरेनर भी बहुत सारे यहाँ पे। चलो यार पैदल ही चलते हैं, निकलते हैं यहाँ से। काफ़ी मज़ा आया, ये ट्रेन जो थी यार बहुत ही इंजॉय करा, थोड़ी दूर तक लेके आई, लेकिन यार एक्सपीरियंस बहुत ही ज़बरदस्त था। तो हमें बताया गया है कि अभी 2 घंटे के अंदर हमें रिटर्न आना है, जिसकी वजह से हमें वहाँ पे फिर से बोट मिलेगी जो लेके जाएगी इंडिया गेटवे ऑफ इंडिया तक। तो यार 2 घंटे हैं हमारे पास घूमने के लिए। और फिलहाल यहाँ की ये लोकल शॉप है, जो कि हैंडमेड चीज़ें भी यहाँ पे मिल रही हैं दोनों साइड में। यहाँ पे खाने के लिए भी है, तो आप जो भी आप चाहें वो कर सकते हैं। तो गाइस ये स्टेयर हमें लेके जाएगा ऊपर की ओर। और फिलहाल बहुत ही भीड़ ही नहीं है बिल्कुल, मैं तो कह रहा हूँ यार बिल्कुल ही भीड़ नहीं है। मुझे लग रहा है मैं अकेला ही जा रहा हूँ यहाँ पे यार। तो यार अभी आधा स्टेज ही नहीं पहुँचे, पसीना निकलने लगा पूरा। तो फाइनली हम लोग केव के गेट पे पहुँच गए हैं और मैं दिखाता हूँ आपको। तो फाइनली हम एलिफेंटा केव के गेट पे पहुँच गए हैं, हेरिटेज मोनूमेंट, ये इसका गेट। तो यार एंट्री करने के बाद आपको यहाँ पर भी टिकट काउंटर है, यहाँ पे आपको टिकट लेना पड़ेगा, फिर आपको एंट्री दी जाएगी। तो चलो यार टिकट लेते हैं और एंट्री करते हैं। तो चलो यार एलिफेंटा केव के अंदर चलते हैं। और ये यहाँ पे हम लोग को जाने का रास्ता है, मैंने एंट्री करा है यार गाइस वो वहाँ से टिकट लेने के बाद हम लोग यहाँ पे आ गए। और यहाँ से अब निकल रहा हूँ मैं एलिफेंटा केव, वो मुझे दिख रहा है पीछे वही है, उसके अंदर चलते हैं। चलो आपको अंदर चल के दिखाता हूँ। तो यार यहाँ महायोगी शिव की मूर्ति बनाई गई है पत्थर को काट के। फिलहाल तो ये पूरा टूट गया है, थोड़ा थोड़ा दिख रहा है इसमें, आप देख सकते हैं इसमें। और ये केव के बीच का प्लेस है यार, देखो कितना ज़बरदस्त को कार्विंग करके बनाया गया इसके अंदर पूरा। और ये पूरा जहाँ मैं खड़ा हूँ ये पूरा एक हिल के अंदर है, इसको कट करके पूरा बनाया गया है यहाँ पे। और ये अर्धनारीश्वर की मूर्ति यहाँ पे बनाई गई है, दिख नहीं रहा है यहाँ पे कुछ। यहाँ पे जो मूर्ति है इसको काफ़ी पुराना होने की वजह से टूट गया है, लगता है किसी ने तोड़ भी दिया है। और ये तो पूरी टूट चुकी है मूर्ति, और इसके अंदर शिवलिंग है। तो गाइस ये है एलिफेंटा केव, जो कि एलिफेंटा आइलैंड पे बनाया गया है। और ये बहुत ही हेरिटेज साइट है, बहुत ही सालों पुराना है, जिसको पहाड़ को काट काट के इसके अंदर से गुफा बनाया गया है। और इस गुफा के अंदर भगवान की, शिव की, पार्वती की, मतलब हिंदू देवी देवता से रिलेटेड बहुत सारी मूर्तियाँ इसके अंदर बनाई गई हैं। तो गाइस ये बहुत ही अमेजिंग है यार, और बहुत ही इमेजिनेशन के, मतलब उस टाइम के लोग भी इस तरह से इमेजिन करके पहाड़ को काट के बना सकते थे, वो आज भी लगता है कि इम्पॉसिबल है। तो गाइस ये मैंने आपको दिखा दिया। चलो और भी इसके अदर साइड को एक्सप्लोर करते हैं और आपको दिखाता हूँ। तो यार अभी होने लगी है बारिश, और अंदर से मैं तो आ गया। चलो इधर थोड़ा देख लेते हैं क्या है। और बारिश होने लगा है, तो फिलहाल जितना भी टाइम मिलता है उसको देख के एक्सप्लोर कर लेता हूँ।
और फिर यहाँ से निकलते हैं। तो यार एलिफेंटा केव का ये पीछे का इलाका है, पीछे का नज़ारा। पीछे भी यहाँ पे एक दरवाजे टाइप का है जो निकला हुआ है, जहाँ से आप गुफा से उधर से एंट्री करके आप बाहर भी आ सकते हैं। फिलहाल तो उधर से एंट्री करने पे भी बंद कर रखा है, लेकिन आप बाहर से यहाँ पे इसके नज़ारे देख सकते हैं। और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोग हैं एंट्री करने के। एक्चुअली ये आइलैंड है, उसके चारों तरफ जो है कि गुफा बनाए गए हैं और उसके चारों तरफ निकलने के दरवाजे भी बनाए गए हैं। तो ये एक लास्ट दरवाज़ा है, लास्ट ओपनिंग है, जहाँ से आप अंदर भी जा सकते हैं, बाहर भी आ सकते हैं। तो फिलहाल ये इतना यही है। अभी फिर से मुझे रिटर्न होके यहाँ से फिर से वही गेट पे जहाँ पे एंटर किया था वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो यार ये यहाँ का लास्ट गुफा है और यहाँ पे जो कुछ नहीं है, मूर्तियाँ नहीं है, बस इसको थोड़ा मुझे लगता है कि बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पूरा कंप्लीट नहीं हुआ था वर्क। तो चलो यार फिर से रिटर्न चलते हैं अपने गेट के पास। तो गैस फाइनली यार सारे केव्स जो है मैंने घूम लिए हैं। तो अभी चलो यार चलते हैं नीचे। और एक बात बताना चाहता हूँ यार, अपने आप को भी थोड़ा टाइम देना चाहिए। ऑफिस और काम तो रोज़ लगे ही रहते हैं, इसलिए मैंने अपना स्पेशल डे जो कि मेरा बर्थडे था और आज ही है, तो जिसने भाइयों ने जिसने भी मुझे विश किया उसको उन सभी को धन्यवाद, थैंक यू बोलना चाहता हूँ। और यार फ़िलहाल मैं यहाँ पे सारे केव एक्सप्लोर कर लिया हूँ, तो अभी चलता हूँ यार मैं मेरे फेरी के पास, जो अभी बोला था मेरे 2 घंटे में रिटर्न होने के लिए। तो फिलहाल टाइम तो हो गया है, तो चलो वो वेट कर रहा होगा, तो हम लोग निकलते हैं यहाँ से और फेरी लेते हैं, फिर गेटवे ऑफ इंडिया पहुँचते हैं। तो चलो यार मैं अपने गेटवे ऑफ इंडिया के फेरी पे पहुँचने वाला हूँ, चलो वहाँ पहुँच के आपको दिखाता हूँ। यार हमारी बोट आके लग चुकी है, चलते बैठते हैं और रिटर्न होते हैं यहाँ से। तो फाइनली गाइस पूरा एलिफेंटा केव घूम के हम लोग आ चुके हैं अपने रिटर्न डेस्टिनेशन पे, जो कि है गेटवे ऑफ इंडिया। तो गाइस काफ़ी मज़ा आया यार, बहुत ही एंजॉय किया आज के दिन को। आई होप गाइस आप लोगों ने भी बहुत ही एंजॉय किया होगा। तो गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।